Hello everyone, how are you people? I hope you all are fine and doing wonderful. This is Khushi and today in this video I'm going to tell you the name of crackers in English. We have just celebrated Diwali and I'm very much sure you must have burst crackers. But do you know the names of crackers in English? If your answer is yes, you can leave this video. But if your answer is no, you need to stay here. So let's kick off. पटाखे को इंग्लिश में क्रैकर्स या फायर क्रैकर्स बोलते हैं, ये तो आप जानते ही हैं. बट बड़े और जोर से आवाज करने वाले पटाखे को बैंगर्स कहते हैं. छोटे छोटे पटाखे को इंग्लिश में स्क्विब्स कहते हैं. फुलझड़ी को इंग्लिश में स्पार्कलर कहते हैं. अनार को इंग्लिश में फाउंटेन क्रैकर्स कहते हैं. चकड़ी, do you remember when we were child we used to jump and dance around the chakri. So चकड़ी को इंग्लिश में पिनविल कहते हैं. अगरबत्ती को इंग्लिश में जॉस्टिक कहते हैं. चुटपुटिया पटाखे को इंग्लिश में पॉपिंग स्ट्रिप कहते हैं. और चटाई पटाखे को इंग्लिश में चेन ऑफ फायर क्रैकर्स. पटाखे की जो बत्ती होती है जिसमें हम आग लगाते हैं उसे हम फ्यूज कहते हैं. और वैसे पटाखे जो बजते नहीं हैं, बस फुस कर जाते हैं, उन्हें हम इंग्लिश में डड क्रैकर्स कहते हैं. सो आई होप you have learnt a lot today. Thank you.